नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे उस रोग के बारे में जिसके कारण लोगों को बार बार सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, या फिर जिन लोगों को थोड़ा सा चलने के बाद जिनकी सांस फूल जाती है, या थोड़ा सा 1-2 मंजिला का सीढ़ियाँ चले तब भी उनकी सांसें तेज़ हो जाती हैं। तो जो लोग बहुत जल्दी थकावट महसूस करते हैं, जब बहुत जल्दी थक जाते हैं, तो उनके लिए आज हम आपको बताएंगे बहुत ही सरल सा प्राणायाम। ये प्राणायाम अस्थमा के लिए भी बहुत अच्छा है, जो बहुत ही ज़्यादा सरल है, सहज है, हर कोई कर सकता है। लेकिन उसकी सही विधि क्या है और उसकी सावधानियाँ क्या हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो उसके बारे में आज इस वीडियो का पूरा देखिए ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप किसी भी एक मुद्रा में बैठ जाइए, सुखासन, सिद्धासन, पद्मासन में। अगर आप ऐसे नहीं बैठ सकते तो आप कुर्सी पर भी बैठ सकते हैं और अपने हाथों में ज्ञान मुद्रा, दोनों पहली उंगली और अंगूठे को मिला के, इसे ज्ञान मुद्रा कहते हैं, ऐसे मिला के बैठ सकते हैं। और फिर लंबा गहरा श्वास अंदर भरिए और लंबा गहरा श्वास बाहर छोड़िए। लंबा गहरा श्वास अंदर भरा और लंबा गहरा श्वास बाहर छोड़ा। तो शुरुआत में आपको 2.5 सेकंड में लेना है और 2.5 सेकंड में ही छोड़ना है। तो शुरुआत में आपको पता नहीं चलेगा कि 2.5 सेकंड कितना होता है, तो आप अपने सामने एक अलार्म क्लॉक रख सकते हैं, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि 2.5 सेकंड कितना होता है। तो 2.5 सेकंड लेना और 2.5 सेकंड में छोड़ना। और इसे करने की 3 विधियां हैं, मध्यम गति, धीमी गति और तीव्र गति। तो जिन लोगों का सिर भारी रहता है, जिन्हें बीपी है, वो लोग धीमी गति से करें। धीमी गति का मतलब श्वास जब लें तो श्वास लेने की आवाज़ ना आए। और मध्यम गति में, और जो तीव्र गति है सिर्फ उनके लिए जो वर्षों से इसका अभ्यास कर रहे हैं, वो लोग तीव्र गति से भी कर सकते हैं। लेकिन आप पहले दिन मत कीजिए तीव्र गति से, नहीं तो आपका सिर भारी हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, चक्कर खा के नीचे गिर सकते हैं। और भ्रष्टिका प्राणायाम करते समय ध्यान रखिए कि आपको इसे करते समय अपना मुंह नहीं बिगाड़ना। आपको ऐसे नहीं करना, आपको अपने कंधे नहीं हिलाने, ऐसे नहीं करना। और आपको चलते चलते भी भ्रष्टिका प्राणायाम नहीं करना। शुरुआत आप इसके 3 मिनट से कर सकते हैं, फिर धीरे धीरे करके 5 मिनट तक भी कर सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो 5-7 मिनट भी कर सकते हैं सर्दियों में। गर्मियों में, ग्रीष्म ऋतु में ध्यान रखिए क्योंकि इसके करने से ऊष्मा निकलती है, तो फिर गर्मियों के समय में 3 मिनट या 2 मिनट ही कीजिए, सही है। या फिर आप अर्ली मॉर्निंग 4 बजे के आसपास कीजिए स्नान करने के बाद, तो भी लाभ करेगा। अगर बुखार है उस कंडीशन में आप भ्रष्टिका प्राणायाम ना करें क्योंकि इसे करने से ऊष्मा निकलती है। हाँ, जब सर्दियाँ हों तो सर्दियों में, क्योंकि बाहर वातावरण में ठंडक ऑलरेडी है, तो अगर आप भ्रष्टिका प्राणायाम करेंगे तो आपको अंदर गर्मी आएगी, ऊष्मा आएगी। तो सर्दियाँ में सर्दी दूर भगाने के लिए भी भ्रष्टिका प्राणायाम बहुत अच्छा काम करता है। और अगर आपको हर्निया की समस्या है या अस्थमा की समस्या है तो आप धीरे धीरे करें। और या फिर अगर आपको कमर में दर्द रहता है तब भी आप धीरे धीरे कीजिए। तो इसका धीरे धीरे करने से आपको लाभ भी पूरा होगा और आपकी जो समस्या है अस्थमा की प्रॉब्लम, वो आगे और नहीं बढ़ेगी बल्कि कम ही हो जाएगी। अस्थमा में तो बहुत ज़्यादा लाभ करता है क्योंकि अस्थमा हमारे श्वसन तंत्र से संबंधित ही बीमारी है। तो आप भ्रष्टिका प्राणायाम रोज करेंगे तो आपको श्वासों के रोग में भी बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अब बस 2 छोटी छोटी सी और सावधानियां हैं। एक ये कि आपको श्वास फेफड़ों में ही भरना है, आपको पेट में श्वास नहीं भरना। कई लोग कहते हैं पेट में श्वास भरना, नहीं। पेट भगवान ने बनाया है खाने के लिए, जो हमारे फेफड़े बनाए हैं ये श्वास भरने के लिए बनाए हैं, तो इसलिए फेफड़ों से ही श्वास लेनी चाहिए। और एक और बात ध्यान रखिए कि जिन शहरों में प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, कई मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जैसे दिल्ली है, मुंबई है, कलकत्ता है, इन सिटीज़ में पॉल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है सर्दियों में। तो जहाँ पर प्रदूषण ज़्यादा हो वहाँ पे आप इसे बाहर ना करें, घर के अंदर करें और घर के अंदर छोटा सा दिया जगा लें। तो ये सब चीज़ें छोटी छोटी जानकारियाँ हैं जिसके बारे में अगर आपको विस्तार से जानना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी वीडियो का लिंक दे रखा है, आप उस पर जाके देख लें कि अगर प्रदूषण हो तो प्रदूषण के समय योग प्राणायाम कैसे करना चाहिए। और भ्रष्टिका प्राणायाम करने से आपकी इम्यूनिटी सिस्टम तो बढ़ेगी। इसके साथ साथ अगर आप कपालभाति और अनुलोम विलोम और कर लेंगे थोड़ा सा, तो आपको कंप्लीट पैकेज एक मिल जाएगा जिससे आपका अंदरूनी शक्ति मिलेगी और आपका शरीर मजबूत हो जाएगा अंदर से। तो ये उसकी कुछ सावधानियां हैं, अगर आप पालन करेंगे तो उसके फिर आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। अगर आप सही विधि से करेंगे, सही तरीके से करेंगे तो आपको पूरा लाभ होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ अगली वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अगर आपको पसंद ना आई हो तो इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं और नीचे मुझे
कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि मेरी गलतियाँ क्या हैं, क्योंकि देखिए मैं भी एक इंसान हूँ, तो इंसान से गलतियाँ हो जाती हैं। तो कुछ गलतियाँ हो तो मुझे बताइएगा जरूर, ताकि मैं उसे अगली वीडियोज़ में सुधारने का प्रयास करूँ। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम प्रणाम।